जब एक टूना फिश को काटा जाता है तो उसके मीट में एक हिस्सा इतना काला निकलता है जितना कि एक सिगरेटिये के फेफड़े काले होते हैं। लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं कि टूना सिगरेट फूकती है। तो फिर ऐसा क्यों? दरअसल इसे डार्क मसल कहते हैं और इसके डार्क कलर के पीछे का कारण मायोग्लोबिन प्रोटीन होता है जो कि ऑक्सीजन स्टोर करता है। अब क्योंकि टूना हमेशा तैरती रहती है, सोते वक्त भी नहीं रुकती, इसीलिए उसे ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है और इसीलिए डार्क मसल में ज्यादा मायोग्लोबिन होता है और बस इसीलिए ये मसल